अस्सलाम वालेकुम। अच्छा जी, आज हम ना आपको ये सिप्लाई है, सिप्लाई कह लें, चार्जर कह लें, इसके चेक करने का तरीका आपको बताते हैं कि बहुत आसान तरीका। इसके ना पहले आपने ये जो मॉसफेट लगा हुआ है ये चेक कर लेना है, डबल डायोड ये ठीक है जी। उसके बाद हम ना इसकी ये जो आईसी है ना इसके वोल्ट चेक करेंगे। ये जो 3843 लगी हुई है ना, कि ये ख़राब है, वर्क कर रही है या नहीं कर रही। अगर ये ठीक होगी तो फिर हम आगे और चीज़ें चेक करेंगे। अगर ये इसका वर्क ठीक नहीं होगा तो फिर बार बार आईसी जलती रहेगी। ये हमने एक 12 वोल्ट का अडाप्टर लिया है, ठीक है जी। ये इसकी प्लस है, माइनस है। ये हमने ना ये जो आईसी होती है ना इसके साथ 24 वोल्ट का जिनर लगा होता है, ये कैपेसिटर भी लगा होता है इसका, यहाँ पे इसकी सप्लाई आ रही होती है। अच्छा, ये जो जा रही है ना ये कैपेसिटर यहाँ पे लगा हुआ है, ये 7 नंबर पिन पे जा रहा है, 2 नंबर पिन पे जा रहा है, ठीक है जी। 2 नंबर पिन और 7 नंबर पिन पे ये कैपेसिटर होता है, ठीक है। हमने ये 12 वोल्ट अडाप्टर लेना है। ये कैपेसिटर की प्लस के ऊपर प्लस लगा देनी है, माइनस के ऊपर माइनस लगा देनी है, ठीक है। उसके बाद ना हमने इसको अडाप्टर को खाली ऑन करना है। ये मैंने अडाप्टर ऑन कर लिया। ये हम आपको वोल्ट चेक कराते हैं। ये यहाँ पे ना 12 वोल्ट आ गए, ठीक है जी। अब ये जो ग्राउंड है ना इसको हमने ग्राउंड के ऊपर ही रख देना है, ठीक है। ये हमने यहाँ पे ग्राउंड पे रख दिया। अब हमने आईसी के 1 नंबर पिन पे वोल्ट चेक करनी है, ठीक है जी। ये 1 नंबर पिन पे 6,77 वोल्ट आ रहे हैं। इसके बाद हमने 4 नंबर पिन पे चेक करने हैं, 2,25 वोल्ट आ रहे हैं। इसके बाद हमने 6 नंबर पे चेक करने हैं, ठीक है जी। ये सॉरी ये 6 नंबर है, ठीक है। यहाँ पे 10,82 वोल्ट आ रहे हैं और 8 नंबर पे 5 वोल्ट फिक्स आएंगे, ठीक है। ये जो वोल्ट है ना 1 नंबर, 4 नंबर, 6 नंबर, ये आई से ये जो 6 नंबर के हैं ये तो इसके अम्पेयर के साथ वो कम ज्यादा होते हैं। और 4 और 1 नंबर जो है ये आईसी की कंपनी के ऊपर भी थोड़ा बहुत इसमें डिफरेंस आ सकता है। यानी कि जो एसटी की ओरिजिनल है उसकी यही रीडिंग आएगी। अगर कोई और होगी तो इससे थोड़ी सी कम आएगी, यानी कि 4 नंबर पे 1,19, 2,1 इस तरह मुख्तलिफ वोल्ट आती हैं, ठीक है जी। अब जब ये वोल्ट आ गए उसके बाद हमने इसको निकाल लेना है और हमने ना इसको डायरेक्ट अब हम लगा देते हैं कि आईसी तो ठीक है, अब चार्जर भी हमारा ठीक है कि नहीं।